अरे ये रोने की आवाज कहाँ से आ रही है? अरे ये देखो बच्चों, देखो देखो, यहाँ पर तो बच्चों चिंटू कितना रो रहा है। अरे चिंटू चिंटू आपको क्या हो गया? अरे भैया भैया ये देखो, मेरे पीछे कौन है? अरे बच्चों बच्चों ये देखो, इनके पीछे तो बच्चों वेनम है। अरे बच्चों इस वेनम ने तो इस चिंटू को कब्जा कर लिया है। अरे बच्चों बच्चों अब ये वेनम क्या करने वाला है? अरे बच्चों बच्चों ये क्या बच्चों, ये वेनम तो चिंटू को उठाकर लेके जा रहा है। अरे बाप रे बाप, ये देखो बच्चों ये देखो, चिंटू तो बच्चों पता नहीं कहाँ गायब हो गया। चलो बच्चों हल्क को लेकर चलते हैं उसे ढूंढने के लिए, क्या पता बच्चों जंगल में हो। ये देखो बच्चों हम जा रहे हैं चिंटू को ढूंढने के लिए जो वेनम ले गया है। चलो हल्क। अरे रोको रोको हल्क, ट्रक गाड़ी रोको। अरे बच्चों ये देखो यहाँ पर तो बच्चों कितना बड़ा तेंदुआ है। और ये देखो बच्चों यहाँ पर तो कितना बड़ा टाइगर है। मगर बच्चों इस ट्रैक्टर ट्रॉली पे तो इन जंगली जानवरों ने हमला कर दिया है। अरे बच्चों अब हम इनका क्या करें? चलो बच्चों हल्क को बुलाता हूँ। हल्क हल्क जल्दी आओ जल्दी आओ। ये देखो बच्चों, अरे क्या हो गया क्या हो गया? अरे यहाँ पर तो बहुत बड़े जंगली जानवर है। चलो मुझे दिखाओ, मैं उन्हें छोड़ने का नहीं हूँ। ये देखो बच्चों हल्क आ गया है। अब देखो बच्चों इनकी कितनी पिटाई करता है। इशुम, इश, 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 और मारो और मारो और मारो। ये देखो बच्चों ये देखो, हल्क ने तो ये तेंदुआ बिल्कुल जान से मार दिया है। चलो बच्चों अब बारी है इस टाइगर की। चलो टाइगर अब इसे खूब मारो। इशुम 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 इशुम। ये देखो बच्चों ये देखो, इस टाइगर को भी जान से मार दिया है। चलो हल्क अपनी ट्रक गाड़ी में जाओ। ये देखो बच्चों हल्क तो अपनी ट्रक गाड़ी में आ चुका है। चलो बच्चों अब मैं इन्हें खूब दूर फेंक देता हूँ जंगल में। अब तो ये बच्चों मर चुके हैं। ये देखो बच्चों मैंने तो खूब दूर जंगल में फेंक दिए हैं। चलो बच्चों अब मैं इस ट्रैक्टर ट्रॉली को सीधा कर देता हूँ। ये देखो बच्चों मैंने ट्रैक्टर ट्रॉली को सीधा कर दिया है। अरे बच्चों पता नहीं चिंटू को वेनम पता नहीं कहाँ ले गया। चलो बच्चों उसे ढूंढने चलते हैं। ये देखो बच्चों अब मैं जा रहा हूँ वेनम को ढूंढने के लिए अपनी ट्रक गाड़ी से। अरे रोको रोको अरे रोको। अरे ये देखो बच्चों ये देखो, यहाँ पर तो बच्चों पुल पे कितना खतरनाक एक्सीडेंट हो गया। मगर बच्चों उंगे से रोड रोड आ रहा था, मगर बच्चों इंगे से ट्रक जा रहा था डोरेमोन लेकर। इतना तगड़ा एक्सीडेंट हो गया बच्चों। इसके टायर तो ये देखो ये पड़ा है, एक टायर ये पड़ा है। चलो बच्चों इस रोड लोग को पीछे कर लेते हैं। ये देखो बच्चों मैंने इसे पीछे कर लिया है। ये देखो बच्चों मैंने यहाँ पर खड़ा कर लिया है। डोरेमोन आप ठीक हो ना? ये देखो बच्चों डोरेमोन बोल रहा है हाँ मैं ठीक हूँ। चलो बच्चों इस डोरेमोन को नीचे उतार लेते हैं। अब चलो बच्चों इस ट्रक गाड़ी के टायर फिट कर दें जल्दी जल्दी। ये देखो बच्चों अब मैं इस ट्रक गाड़ी का टायर फिट कर रहा हूँ। फिर बच्चों मैं आपको चलते हैं लेकर उस बैनम के पीछे पीछे। ये देखो बच्चों मैंने तो ये टायर बिल्कुल फिट कर दिया है। अब मैं बच्चों आपको और दिखा रहा हूँ इस टायर को अटैच करके। अब मैं बच्चों डोरेमोन को इसमें रख देता हूँ। ये देखो बच्चों डोरेमोन तो ये रहा। चलो बच्चों हल्क को ले चलते हैं उसे ढूंढने के लिए। आज बच्चों उस बैनम को छोड़ेंगे नहीं, हल्क बहुत गुस्से में है। अरे रोको हल्क, ट्रक गाड़ी रोको। ये देखो बच्चों यहाँ पर तो बच्चों कितने सारे जंगली जानवर है। ये देखो बच्चों यहाँ पर तो कितना तगड़ा शेर है। और ये देखो बच्चों यहाँ पर तो एक हाथी कितना खतरनाक है। मगर बच्चों इन्होंने तो पूरा एरोप्लेन क्रैश कर दिया। चलो बच्चों हल्क को बुलाते हैं फिर इनकी खूब सारी पिटाई कराते हैं। हल्क जल्दी आओ जल्दी आओ। ये देखो बच्चों हल्क आ रहा है। अब देखो बच्चों इसकी कितनी पिटाई करेगा। इशुम इशुम इश, और मारो और मारो और मारो। अब ये देखो बच्चों बारी है इस हाथी की। इशुम इश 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 इश, और मारो और मारो। ये देखो बच्चों ये देखो यहाँ पर तो बच्चों ये बिल्कुल शेर मर चुका है। और ये देखो बच्चों ये हाथी भी बिल्कुल मर चुका है। चलो बच्चों इन्हें उठाकर मैं खूब दूर जंगल में फेंक देता हूँ। ये देखो बच्चों मैंने तो खूब दूर जंगल में फेंक दिए। चलो बच्चों अब मैं आपको और दिखाऊंगा इसे अटैच कर कर। ये देखो बच्चों अब मैं इसे अटैच कर रहा हूँ जल्दी जल्दी। फिर बच्चों आप वीडियो को लाइक कर दो। इतने इतने बच्चों अटैच हो रहा है।
ये देखो बच्चों, ये बिल्कुल एरोप्लेन पूरा अटैच हो चुका है। चलो बच्चों, आप चलते हैं वेनम को ढूंढने के लिए। ये देखो बच्चों, अब मैं जा रहा हूँ वेनम को ढूंढने के लिए। अरे रोको रोको, अरे ये देखो बच्चों, ये देखो, यहाँ पर तो बच्चों स्पाइडरमैन बैठा है। अरे स्पाइडरमैन क्या हो गया? अरे भैया, अरे भैया, ये देखो मेरे नीचे हाथी खड़ा है। ये हाथी मुझे जान से मार देगा। अरे अरे बच्चों, ये देखो यहाँ पर तो कितना खतरनाक हाथी खड़ा है। मगर बच्चों इस ट्रैक्टर के तो टायर बिल्कुल अलग हो चुके हैं। हल्क जल्दी आओ, जल्दी आओ। ये देखो बच्चों, हल्क तो एकदम उठ के आ गया है। हल्क इसे खूब मारो, टिश्यूम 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 टिश्यूम, और मारो और मारो और मारो और मारो। ये देखो बच्चों, ये देखो, यहाँ पर तो ये हाथी बिल्कुल मर चुका है। चलो बच्चों, अब मैं इसे खूब दूर फेंक देता हूँ जंगल में। ये देखो बच्चों, मैंने जंगल में खूब दूर फेंक दिया इस स्पाइडरमैन को। जिता लेते हैं स्पाइडरमैन, आप ठीक हो? ये देखो बच्चों, बोल रहा है हम ठीक हैं। चलो बच्चों, अब मैं इस ट्रैक्टर के टायर अटैच कर देता हूँ। अरे बाप रे, एक टायर कहाँ पे है बच्चों? पता नहीं एक टायर इसका कहाँ पे है जिसमें बच्चों एक्सीडेंट। अरे ये क्या बच्चों, यहाँ पर देखो ये टायर ये रहा। अरे बच्चों बच्चों, ये टायर तो इसमें इसके अंदर कितना गाड़ दिया था मट्टी के अंदर। चलो बच्चों, अब मैं इसे इस टायर को भी अटैच कर देता हूँ जल्दी जल्दी। फिर बच्चों स्पाइडरमैन खुश हो जाएगा। ये देखो स्पाइडरमैन, हमने तो आपका ट्रैक्टर टायर अटैच कर दिया। थैंक यू भैया, थैंक यू। चलो बच्चों, हमने तो अटैच कर दिया। अब चलते हैं बच्चों उसे ढूंढने के लिए। बैनम पता नहीं बच्चों कितनी दूर है। अरे रोको रोको, हल्की ट्रक गाड़ी रोको। अरे ये देखो बच्चों, ये देखो, यहाँ पर बच्चों कितना बड़ा भालू एक चुटकी पे हमला कर रहा है। और ये देखो बच्चों, चुटकी का भाई इस गुड़िया को लेकर जा रहा है। जल्दी जल्दी हल्क, जल्दी आओ, जल्दी आओ। ये देखो बच्चों, हल्क तो आ रहा है। अब देखो बच्चों, इसकी कितनी पिटाई करेगा हल्क, खूब पिटाई करो। टिश्यूम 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 टिश्यूम। ये देखो बच्चों, हल्क ने तो इसे जान से मार दिया। ये देखो बच्चों, भालू तो बिल्कुल जान से मर चुका है। ये देखो बच्चों, अब मैं इसे खूब दूर जंगल में फेंक देता हूँ। ये देखो बच्चों, चुटकी आप बिल्कुल ठीक हो? ये देखो बच्चों, अरे भैया हम तो ठीक हैं, आप बताओ आप कहाँ जा रहे हो? अरे चुटकी चुटकी, हमारा चिंटू को उठा कर ले गया और बैनम हल्कू से ढूंढने जा रहा है। ये देखो बच्चों, ये इसका भाई भी ठीक है। चलो बच्चों, अब हम जा रहे हैं उसे ढूंढने के लिए बैनम को। अरे बाप रे, ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो बच्चों ये टायर किस चीज़ के हैं? अरे बाप रे बाप, ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो कितना खतरनाक टाइगर है। अरे बच्चों, ये टाइगर तो इस बैल को खा रहा है। चलो बच्चों, जल्दी से बुलाते हैं हल्क, हल्क जल्दी आओ, जल्दी आओ। ये देखो बच्चों, हल्क तो एकदम आ गया। अरे क्या हो गया? अरे यहाँ पर टाइगर है, इसको मारो। टिश्यूम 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 टिश्यूम। ये देखो बच्चों, ये देखो, हमने तो इस टाइगर को जान से मार दिया है। चलो बच्चों, अब मैं इसे जल्दी जल्दी इसे अटैच कर देता हूँ। ये देखो बच्चों, अब मैं इसे जल्दी जल्दी अटैच कर रहा हूँ। फिर बच्चों, हमें उस बैनम को ढूंढना है। ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो बैल अटैच हो चुका है। वाह कितना प्यारा लग रहा है। आप यहाँ पे रहो, ठीक है भाई, हम आ रहे हैं। क्योंकि हमारा बैनम, उस बैनम जो चिंटू को ले गया है। चलो ट्रक गाड़ी। अरे रोको रोको, अरे ये देखो बच्चों, ये देखो, बैनम तो बच्चों चिंटू के ऊपर है। अरे बाप रे, ये देखो बच्चों, चिंटू तो बिल्कुल इसकी मुंडी अलग कर दी। हल्क जल्दी आओ, जल्दी आओ। ये देखो बच्चों, बैनम मिल गया है। अब मैं उस बैनम को छोड़ने का नहीं हूँ। ये देखो बच्चों, अब ये हल्क बोल रहा है, अब मैं उस बैनम को छोड़ने का नहीं हूँ। खूब मारो, टिश्यूम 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 इशू इशू इशू। ये देखो बच्चों, ये देखो, इस हल्क ने तो इसकी मुंडी भी अलग कर दी। चलो बच्चों, अब मैं इसकी मुंडी ठीक कर लेता हूँ चिंटू की। ये देखो बच्चों, मुंडी इसकी ये रही। ये देखो बच्चों, चिंटू की तो मुंडी बिल्कुल जुड़ गई। चलो चिंटू, अब अपने घर जाओ। ये देखो बच्चों, हम जा रहे हैं अपने घर। बच्चों, वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो तक के लिए, बाय बाय।